खुश्क खांसी हो रही है इनको और 3 माह से, और कोलेस्ट्रॉल भी इनका है, इनको कोलेस्ट्रॉल भी है, हाई ब्लड प्रेशर भी है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। हकीम साहब, मुझे ना जी माशाल्लाह। नाम, उम्र, वजन? नाम मिसेज अली है और उम्र 60 साल है। मिसेज अली, उम्र 60 साल, वजन? वजन तकरीबन 11 स्टोन। 11 स्टोन। शहर कहाँ से कॉल कर रही हैं? जी मैं लंदन से कर रही हूँ। लंदन से। जी फरमाइए, सवाल क्या? जी हकीम साहब, मुझे ना खुश्क खांसी बहुत आ रही है। कितना अर्से से? जी 3 माह से होगी। अच्छा, इसके लिए क्या इस्तेमाल कर चुके हैं अभी तक? जी डॉक्टर ने दवाइयाँ भी इस्तेमाल की हैं और यहाँ देसी भी बहुत सारी चीजें खाई हैं, लेकिन नहीं आराम आता। अच्छा, देसी में क्या खाया आपने? देसी मैंने अदरक उसका पानी पिया है, साथ उसके ना मैंने कितनी दफा? तकरीबन 3 माह हो गए मैंने खाती ही रही हूँ, और भी चीजें। चले मैं जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह। इसके अलावा आपका जो है बाकी कोलेस्ट्रॉल लेवल कैसा है? ब्लड प्रेशर? कोलेस्ट्रॉल जो मेरा हाई है। कोलेस्ट्रॉल हाई है। और ब्लड प्रेशर? ब्लड प्रेशर भी हाई है। अच्छा, हाई है, वो भी ठीक है। मैं जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह, प्रोग्राम देखें। इनकी उम्र 60 है और इनका वजन जो है 11 स्टोन है। खुश्क खांसी हो रही है इनको और 3 माह से, और कोलेस्ट्रॉल भी इनका है, इनको कोलेस्ट्रॉल भी है, हाई ब्लड प्रेशर भी है। इसके हवाले से कुछ बता दें। खुश्क खांसी के लिए सबसे बेहतरीन इलाज तो यही है कि जब आप चाय वगैरह पीती हैं या गर्म पानी वगैरह पीते हैं, तो उसके अंदर आप 1 चम्मच कलौंजी का 1 चम्मच जो है जैतून का और हाफ टी स्पून आप जो है वो हाफ टी स्पून आप कलौंजी का और जैतून का 1 टी स्पून आप उसमें डाल दें पानी के अंदर। अगर हल्दी वाला पानी पिए तो बहुत अच्छा है। कावा बनाते हैं उसके अंदर डाल के पी लें। अगर आप चाय पीती हैं तो चाय के अंदर डालकर पी लें। खुश्क खांसी का बेहतरीन इलाज है। दूसरा, आप कह रही थी कि आपने वो अदरक वाला नुस्खा भी इस्तेमाल किया है, तो आप ये नुस्खा इस्तेमाल करें, इससे इंशाल्लाह आपको फायदा होगा। तो इंशाल्लाह मुझे फिर बताइएगा। और कोलेस्ट्रॉल के लिए और हाई ब्लड प्रेशर के लिए बेहतरीन ये कि सुबह के वक़्त में देखिए, कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर जब होता है कि जब आपका खून थिक होता है, तो खून को नॉर्मल करने के लिए एक तो बेहतरीन एक तो एक्सरसाइज, वॉक ज़रूर करें। तीसरा ये काम करें कि सुबह के वक़्त में लहसुन खाना शुरू करें। लहसुन जो है ज़बरदस्त है कोलेस्ट्रॉल के खात्मे के लिए और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने के लिए बेहतरीन चीज़ है।